हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरी चैनल मेडिकल वर्ल्ड में। आज मैं आपको ग्लिनकटस सिरप के बारे में बताने जा रही हूँ। इस सिरप का इस्तेमाल खांसी के इलाज में किया जाता है। यह दवा सुरक्षित और प्रभावी है। अगर आपको मौसम बदलने पर या ठंडी चीज़ों का सेवन करने पर खांसी हो गया है तो यह काफ़ी असरदार सिरप है, जिसमें अमोनियम क्लोराइड, क्लोरोफेनिरामिन मेलेट, डेस्ट्रोमेथॉर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड, गुआइफेंसिन से मिलकर बना होता है। इसे फ्रैंको इंडियन कंपनी बनाती है। यह नाक, गला या फेफड़ों में बलगम को पतला करता है, जिससे कफ आसानी से बाहर निकल सके। यह नाक बहने, आँखों से पानी निकलने और गले में जलन की समस्या से भी राहत देता है। इसे 12 साल के ऊपर के लोगों को 10 ml सुबह, दोपहर और रात देना चाहिए एवं ठंडा चीज़ों का सेवन न करें, ताकि सर्दी खांसी जल्द आराम हो जाएगा। या आप डॉक्टर की सलाह से और नियमित रूप से दवा का सेवन करें। आमतौर पर कुछ ही समय में आराम होने लगता है। इसका प्रभाव कई घंटों तक रहता है। यह 100 ml की शीशी में आती है, जिसका कीमत 126 रुपया होता है। यह किसी भी दवा दुकान पर आसानी से मिल जाती है। धन्यवाद। अधिक जानकारी के लिए कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।